हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू onlinesetpractice.com। बेल्ट्रॉन के लिए इंग्लिश और मंगल रेमिंगटन गिल हिंदी टाइपिंग कैसे करें। यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ कि हिंदी टाइपिंग और इंग्लिश टाइपिंग आप कैसे करें बेल्ट्रॉन के लिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे अपने क्रोम को ओपन करते हैं और वहाँ पे टाइप करते हैं onlinesetpractice.com। onlinesetpractice.com क्लिक करना है आपको और यहाँ सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साइन अप और साइन इन का। तो सबसे पहले हम लोग साइन अप पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद एक इंटरफेस आता है हमारा, जिसमें हमें आईडी क्रिएट करने का और लॉगिन करने का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे अगर आपने पहले से रजिस्टर्ड करके रखा है अपने आप को तो लॉगिन पे जाएंगे, नहीं तो नया आईडी क्रिएट करना है। सबसे पहले अपना नाम लिखते हैं, उसके बाद ईमेल आईडी, जो भी आपका ईमेल आईडी है, उसके बाद अपना फ़ोन नंबर जिस पे आपको एक ओटीपी और आईडी आएगा, लॉगिन आईडी और पासवर्ड यहाँ पे आपको इसी नंबर पे मैसेज के थ्रू मिलेगा। यहाँ पे आपको बहुत सारे एग्ज़ाम का भी सेट प्रोवाइड कराया जाता है। अगर आप चाहें तो इस पर एसएससी, रेलवे से रिलेटेड टेस्ट भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे सारे कॉलम को फिल करने के बाद साइन अप पे क्लिक करना है। साइन अप पे क्लिक करने के बाद थोड़ा वेट करेंगे इसका। उसके बाद आपके नंबर पे एक आईडी और पासवर्ड जनरेट होकर मैसेज आ जाएगा और जो आपने मेल आईडी दिया है वहाँ पे आपको एक मेल भी आएगा जिसमें कि आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा आपको। तो आपको आईडी और पासवर्ड मिल जाने के बाद आप यहाँ लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना फ़ोन नंबर, जो भी आपको आया हुआ है आईडी और पासवर्ड मेल के थ्रू या मैसेज के थ्रू, उसे आप यहाँ पे डालेंगे और लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको आपका आईडी ओपन हो जाएगा। यहाँ पे सबसे नीचे जाना है आपको, जहाँ पे माय टेस्ट है वहाँ पे आपको क्लिक करना है। जो भी आपके टेस्ट ने आपने परचेज़ किया है वो टेस्ट यहाँ पे आपको मिल जाएगा, जिस भी सेट को आपने परचेज़ किया है यहाँ से, और वो लिस्ट खुल जाएगा। देखिए यहाँ बेल्ट्रॉन हिंदी टाइपिंग आपका खुल चुका है। यहाँ पे बहुत सारे सेट है, लगभग 50 सेट आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराया जा रहा है, 25 हिंदी और 25 इंग्लिश। तो हम सबसे पहले इंग्लिश के बारे में देखेंगे। इंग्लिश को ओपन क्लिक करेंगे, स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करने के बाद जो भी इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है इसे हमको पढ़ लेना है और उसके बाद इंस्ट्रक्शन को पढ़ने के बाद स्टार्ट एग्ज़ाम करना है। यहाँ पे देखिए, अगर आप चाहिए तो यहाँ से देख करके आप इस तरफ टाइप कर सकते हैं, या फिर इस जो भी मैटर लिखा हुआ है उसको आप प्रिंट आउट करके उसका पीडीएफ प्रिंट आउट करके वहाँ से उसको सामने रख के भी आप इसे टाइप कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह का पीडीएफ आपके सामने आ जाएगा और इसको आप प्रिंट कर लेंगे। प्रिंट करने के बाद उस एग्ज़ाम को फिर से स्टार्ट करेंगे आप, जिस एग्ज़ाम को हमने स्टार्ट किया था पहले, और वहाँ पे ऊपर एक ऑप्शन मिल जा रहा है टाइप फ्रॉम पीडीएफ। तो आप जो पीडीएफ डाउनलोड करके रखा है उसको सामने में प्रिंट आउट निकाला है उसे सामने रखेंगे और उसे देख करके यहाँ पे हम टाइप कर सकते हैं। टाइप करने के बाद ऊपर एक सबमिट का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे सबमिट करना है इसे। व्यू रिजल्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे ऊपर आप देख सकते हैं जो मैटर आपको मिला था पीडीएफ के थ्रू टाइप करने के लिए वो मैटर लिखा हुआ, और नीचे जो कलरफुल में दिखा रहा है वो आपको आपने जो टाइप किया है वो दिखाया जा रहा है। यहाँ पे कलर के अकॉर्डिंग दिखाया जा रहा है, जो कि ग्रीन में आपको ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपने कितना सही लिखा है, और ब्लू और रेड ये सब आपकी गलतियों को दिखा रहा है कि आपने कहाँ गलती किया है। ये सारी चीज़ आपको इंडेक्स में के थ्रू बताया जा रहा है। यहाँ पे मेरा स्पीड दिखा रहा है कि पर मिनट मैंने कितने स्पीड से किया, और यहाँ पर री अटैम्प्ट, इस एग्ज़ाम को अगर आप चाहें तो फिर से अटैम्प्ट कर सकते हैं, इस एग्ज़ाम को फिर से दे सकते हैं अगर चाहें तो। देखिए मैंने री अटैम्प्ट पर क्लिक किया है और एक नंबर पर हम जाते हैं नीचे, देखिए वो एग्ज़ाम फिर से स्टार्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। लगभग 5 बार आप एक एग्ज़ाम को दे सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं हिंदी का एग्ज़ाम कैसे देना है। हिंदी के लिए अपने आईडी को क्रोम में लॉगिन करना है और उस आईडी को ऊपर जो लिंक दे रहा है आपको
उसे कॉपी कर लेना है लॉगिन करने के बाद, और इंटरनेट एक्सप्लोरर में ओपन करना है इसे, इस लिंक को पेस्ट करना है और वहाँ पे इसे ओपन करना है। इंटरनेट एक्सप्लोरर जो कि आपके डेस्कटॉप में पहले से प्रोवाइडेड रहता है, वो भी एक वेब ब्राउज़र है। वहाँ पे आपको उस लिंक को पेस्ट करना और इंटर करना है और सेम इंटरफेस आपको यहाँ पे खुल जाएगा। इंटरनेट एक्सप्लोरर में करने का फ़ायदा ये है कि आपको हिंदी सही तरीके से टाइप करने में मदद मिलेगी, और सेम प्रोसेस करना है जिस तरह से हम लोग उस इंग्लिश के लिए गए थे। हिंदी टेस्ट पे क्लिक करना है, इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना है, और बिल्कुल उसी प्रकार जैसे इंग्लिश में आपने किया सेम उसी तरह से प्रोसेस करके आगे बढ़ना है और यहाँ पे उसको टाइप करना है। जो भी है मैटर आपको मिलेगा टाइप करने के लिए, प्रैक्टिस के लिए जो भी आपको यहाँ मिलेगा, उसके बाद इसको सबमिट करते हैं। देखिए सबमिट के बाद सेम प्रोसेस है, कोई चेंज नहीं है। यहाँ देखिए व्यू रिज़ल्ट, स्पीड भी दिखाया जा रहा है यहाँ पे 16.35 वर्ड पर मिनट, और मैंने कितना टाइप किया है स्पीड पर मिनट दिखा रहा है। और सेम उसी प्रकार से जहाँ पे आपने गलती जो भी किया था वो सब आपको इंडेक्स के थ्रू दिखाया जा रहा है कि जो गलती है। और इस एग्ज़ाम को भी आप चाहो तो 5 बार दे सकते हो। इस तरह से 50 एग्ज़ाम को आप 5-5 बार अटैम्प्ट कर सकते हो। मार्केट में इस तरह के टेस्ट सीरीज अवेलेबल हैं जो कि 1500 रुपये आपको चार्ज करते हैं। यहाँ पे आपको सिर्फ 49 रुपये में ये सेट आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है। अब हम देखते हैं इसे खरीदते कैसे हैं। देखिए बाय टेस्ट सीरीज पे ओपन क्लिक करेंगे अपने आईडी को लॉगिन करने के बाद, और यहाँ पे जो बिहार स्टेट है उसे सेलेक्ट करेंगे। बिहार स्टेट को सेलेक्ट करने के बाद बाय के ऑप्शन पे जाने के बाद पे यूजिंग पेटीएम, मैं आपको यही रिकमेंडेड करूँगा क्योंकि इसके थ्रू आपको आसानी से पेमेंट कर पाएंगे। और यहाँ पे आप बहुत सारे ऑप्शन देखिए, पेटीएम, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, भीम यूपीआई, नेट बैंकिंग, किसी भी थ्रू से आप इसे पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद आप जब अपने आईडी को लॉगिन करेंगे तो वहाँ से एग्ज़ाम आप दे पाएंगे। धन्यवाद।